हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आई होप सब बढ़िया होंगे। और आज के इस वीडियो में आपको MX प्लेयर के एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन देने वाला हूँ। अगर आप MX प्लेयर पर कोई भी वीडियोज़ या फिर मूवीज़ वेब सीरीज़ देखते हो तो यहाँ पर आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है, दिस ऑडियो फॉर्मेट इज़ नॉट सपोर्टेड। इसको आप इस प्रॉब्लम का आपको सोल्यूशन बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ आप वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर देखिए, आपको क्या करना है, आपको सिंपली अपनी MX प्लेयर ऐप को जो है यहाँ पर ओपन कर लेना है। सिंपली यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके से आपको इसके ऐप इन्फो पर चले जाना है। जैसे आप यहाँ पर ऐप इन्फो पर चले जाते हैं तो सिंपली यहाँ पर आपको पहले इसका फोर्स स्टॉप कर देना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर फोर्स स्टॉप कर दिया, देन यहाँ पर आपको सिंपली स्टोरेज एंड कैचे पर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको क्लियर स्टोरेज पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ से आपको डिलीट ऐप डाटा पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको सिंपली बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको सिंपली अपने मोबाइल में कोई भी एक ब्राउज़र जो है ओपन कर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक ब्राउज़र ओपन कर लिया, क्रोम ब्राउज़र। यहाँ पर आपको सिंपली सर्च कर देना है। देखिए, MX प्लेयर कस्टम कोड, यहाँ पर आपको सिंपली सर्च कर देना है एंड यहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर वाली वेबसाइट देखने को मिलेगी। देखिए, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर आपको सिंपली ध्यान से देखना है। यहाँ पर ही ध्यान से देखना है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे कोड्स यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। देखिए, यहाँ पर आपको काफ़ी सारे कोड्स मिल जाते हैं। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लेना है। देखिए, यहाँ पर आपको सिंपली डाउनलोड कर लेना है। ऐड को क्लोज कर यहाँ से सिंपली आपको फर्स्ट वाला डाउनलोड कर लेना है, ये वाला। देखिए, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है डाउनलोड लिंक पर एंड डाउनलोडिंग जो स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके बाद जो यहाँ पर इससे पहले डाउनलोड होने देते हैं, तो यहाँ पर जो डाउनलोडिंग जो खत्म हो चुका है। इसके बाद आपको सिंपली क्या कर देना है, आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको सिंपली अपना प्ले स्टोर जो है यहाँ पर ओपन कर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर प्ले स्टोर ओपन किया, यहाँ पर आपको सिंपली सर्च कर देना है MX प्लेयर। यहाँ पर आप जैसे सर्च कर देते हैं तो यहाँ पर आपको ध्यान से पहले देख लेना है कि आपका MX प्लेयर जो अपडेट मांग रहा है या फिर नहीं मांग रहा है। अगर अपडेट आ चुका है तो आपको सिंपली इसे अपडेट कर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर अपडेट कर लिया। अपडेट होने के बाद दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पर इसे ओपन कर लेना है। देखिए, यहाँ पर जैसे आप ओपन कर देते हैं तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने शो होगा। तो यहाँ पर आपको सिंपली ओके पर क्लिक कर देना है। देखिए, कस्टम कोड जो यहाँ पर फाइल जो है फाउंड हो चुकी है, तो आपको सिंपली ओके पर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको ऐप को रिस्टार्ट करके फिर से ओपन कर लेना है। इसके इतना सब करने के बाद दोस्तों आपकी प्रॉब्लम जो 100% सॉल्व होने वाली है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दे और कमेंट में बताइए कि प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या फिर नहीं हुई है। अगर ऐसी वीडियोस और भी ज़्यादा देखना चाहते हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन कॉल पर प्रेस करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।